مسیح خداوند میں آپ کی سلامتی ہو. پروگرام مسیحی نقطہ نظر کے ساتھ ایک بار پھر تانیہ کمل آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین, ہم بات کر رہے تھے روحانی بدکاری کے بارے میں, اور یہ جو عمل ہیں یہ روحانی بدکاری, اور اسی سلسلے میں جو ہم پچھلے ایپیسوڈز کرتے چلے آ رہے ہیں, یہ ہم اپنے آپ کو تقدیس کے عمل سے نکلتا ہوا, گزرتا ہوا دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ہماری جو ہے وہ خداوند تقدیس کرتا ہے. تو ہم اپنے اسی ٹاپک کی کنٹینیوٹی میں بات کریں گے. بشپ صاحب پچھلے پروگرام میں بات کر رہے تھے ہوا کے بارے میں, اور انہوں نے ذکر کیا تھا سامری عورت سے ریلیٹڈ, کہ سامری عورت کا جو ہے وہ ایکسکلوسیولی اس پہ پوری بات ہونی چاہیے, اس کا پورا ہمیں بیک گراؤنڈ پتہ ہونا چاہیے. تو میں چاہوں گی کہ آج وہ اسی بات پر روشنی ڈالیں, اور تقدیس پہ, جیسے کہ کیونکہ ہم تقدیس سے ریلیٹڈ اور پھر بائبل میں سے مختلف حوالہ جات لے کر ہم سیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ہماری جو تقدیس ہے وہ ہونا ضروری ہے نجات پانے کے بعد. تو تھوڑا سا ہو سکتا ہے کہ کوئی ویور جو ہے کوئی آج ہمارے ہمیں جوائن کرتا ہے, تو اس کو بھی تقدیس کے بارے میں مکمل معلومات ہونی چاہیے کہ تقدیس کا یہ عمل جو ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں یہ ہے کیا. تو ہم ویلکم کریں گے اپنے گیسٹ کو. بشپ صاحب, ویلکم ٹو دا پروگرام. بہت شکریہ, خداوند آپ کو برکت دے. ناظرین سب کو سلام, خداوند آپ سب کو بھی برکت دے. جی بشپ صاحب, آپ نے تقدیس کے بارے میں گو کہ بہت اچھے سے ہمیں پچھلے تین ایپیسوڈ ہوئے آپ نے ایکسپلین کیا تھا, لیکن آج پھر میں چاہوں گی کہ تھوڑا سا آپ دوبارہ اس پہ روشنی ڈالیں. ہو سکتا ہے کہ کوئی ویور ہمیں آج جوائن کر رہا ہے تو اس کے بھی ذہن میں تقدیس کی جو بات ہے وہ فوراً سے آ جائے کلپ کر کے کہ پیچھے یہ پس منظر ہے جس میں ہم بات کر رہے ہیں. بیٹا, خدا ان کے پاک کلام کے مطابق جی خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنا, اس کو اپنا نجات دہندہ ماننا, اس کو اپنا بادشاہ ماننا, اس کے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کرنا. میں نے یہ بارہا کہا ہے کہ میرے نزدیک سمجھنے کے لیے یہ ایک جنگی اصطلاح ہے کہ آپ دشمن کی فوجوں میں ہیں, وہاں سے نکل کر آپ خداوند کی طرف آ کر اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں, اپنے ہتھیار ڈالتے ہیں, اور پھر اس کے بعد جب اس کو بادشاہ مان لیتے ہیں جی تو یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے میں یا آپ یا کوئی بھی شخص کسی دوسرے ملک کی شہریت اختیار کر لیتا ہے. وہ اس ملک کا شہری تو ہے لیکن وہاں کے رسم, وہاں کی رسمیں, وہاں کے اصول, وہاں کے قوانین, وہاں کا کانسٹیٹیوشن, وہاں کی تہذیب اس کو سیکھنے کی ضرورت پڑتی ہے. اب ہم خدا کی بادشاہت میں آ تو گئے ہیں, خدا کے بیٹے تو بن گئے ہیں, تو خدا کے بیٹوں کے شایان شان اپنی زندگی بنانے کے لیے ٹریننگ لینے کی ضرورت ہے. بادشاہوں کے بیٹوں کو خاص ان کے استاد مقرر کیے جاتے تھے, اتالیق مقرر کیے جاتے تھے, جو ان کو جنگ کے بارے میں جو پالیسیز ہوتی تھی, طریقہ کار ہوتا تھا, اسٹریٹجیز ہوتی تھی, وہ سکھاتے تھے, خزانے کے بارے میں سکھاتے تھے, سیاست کے بارے میں سکھاتے تھے, جو اپنے وہ ان کی عدالت ہوتی تھی اس کے بارے میں سکھاتے تھے. اسی طرح خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بننے کے بعد ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے, اور خدا ان کا کلام کہتا ہے کہ پاک بنو جس طرح تمہارا بلانے والا پاک ہے. اس پاکیزگی کے عمل کی جستجو کرنا کہ میں پاک بنوں, میں پاک بنتا جاؤں, میں پاک بنتی جاؤں, جس دن میں نے توبہ کی تھی اب مجھے خداوند میں ایک نیا سفر جاری کرنا ہے. روحانی زندگی کو میں نے خداوند کے لیے مخصوص کر دیا ہے, میری روحانی زندگی میں ترقی ہونی چاہیے, مجھے خداوند کے بارے میں زیادہ سیکھنا چاہیے, خداوند کے پاک کلام کو زیادہ سیکھنا چاہیے, خدا کے روح کے مسا میں زیادہ مجھے ڈوبتے جانا چاہیے. اس عمل کو تقدیس کا عمل کہتے ہیں کہ ہم اپنی پاکیزگی کے معیار کو بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم روز بروز اپنی جو ہماری پچھلی پرانی انسانیت کی جو عادات تھیں ہم ان کا جائزہ لے کر, خدا کے کلام کے مطابق جائزہ لے کر, ہم اپنے آپ کو خداوند کے کلام کا غسل دیتے رہتے ہیں. لکھا ہے کہ اس کے غسل سے, کلام کے غسل سے خداوند ہمیں ہمارے داغوں سے, ہمارے جھریوں سے آزاد کرتا ہے, آراستہ کرتا ہے, اپنی آمد کے لیے تیار کرتا ہے. اور مکاشفہ 19 باب کی 7ویں آیت میں
یہ لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی دلہن نے یعنی کلیسیا نے اپنے آپ کو آراستہ کر لیا ہے۔ اب یہ جو ٹریننگ ہے پاکیزگی کی جستجو ہے، خداوند کو جاننے کی جستجو ہے، خداوند میں نزدیک ہونے کی جستجو ہے، اس کو توبہ کے بعد تقدیس کا عمل کہتے ہیں، اور تقدیس کا عمل ہر ایماندار کی زندگی میں بہت اہم حصہ رکھتا ہے اور ہمیں اس پر بہت زیادہ زور دینا چاہیے۔ اسی واسطے ہم زیادہ ان باتوں پر غور کر رہے ہیں جو ہمیں ہمارے تقدیس کے عمل میں مدد کریں گی۔ جو پچھلے چند ایک پروگرام ہیں ان میں ہم نے خاص طور پر اس کو دیکھنے کی اور اس کا تجزیہ کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن آپ ذرا تھوڑا سا اگر پیچھے جائیں جہاں سے ہمارا یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے، تو ہم نے تربیت سے شروع کیا تھا۔ خداوند کا پاک کلام بھی کہتا ہے کہ صحیفوں کی تعلیم کے مطابق ہمیں تربیت پانے کی ضرورت ہے۔ ہمیں خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہوتے ہوئے ہمیں اس عہدے کے مطابق، میں نے اکثر یہ کہا کہ ہمارا ڈی این اے تبدیل ہو جاتا ہے، ہماری شخصیت نہیں بن جاتی، ہم نئے مخلوق بن جاتے ہیں، ہماری جگہ روحانی طور پہ تبدیل ہو جاتی ہے، ہمارا مقام ہم ایلیویٹ ہو جاتے ہیں، یعنی بلند ہو جاتے ہیں، بلند مقام پہ چلے جاتے ہیں۔ تو ہمیں اس کے مطابق بیہیو کرنے کے لیے، اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو تیار کرنے کے لیے، جو زندگی میں نمایاں تبدیلی ہے اس کو دنیا میں گواہی کے طور پر اور خداوند یسوع مسیح کی آمد کے لیے تیار کرنے کے لیے، ہمیں اپنی تقدیس کے عمل پر زور دینا چاہیے کہ میں روز بروز خداوند کے لیے پاک ہوتا جاؤں، میری زندگی خدا کے روح سے معمور ہوتی جائے، میں خداوند کی قربت میں، اس کی نزدیکی میں، اس کی پہچان میں بڑھتا جاؤں، وہ پرانی عادتیں میری زندگی میں سے نکل جائیں، دو نمبری میری زندگی میں سے نکل جائے، مطلب ریاکاری جو ہے میری زندگی میں سے ختم ہو جائے، میں دوسروں پر روحانی روب ڈالنے کے لیے اپنے آپ کو راسباز بنا کے پیش نہ کروں، بلکہ میری اندرونی روحانی زندگی میں جو تبدیلی آئی ہے اس میں بڑھتی ہو اور اس کے پھل جو ہیں وہ لوگوں کو دیکھنے کو ملے۔ تو خداوند کا کلام یہاں آ کے ہمیں پورا ہوتا ہوا نظر آتا ہے کہ ان کے پھلوں سے تم ان کو پہچان لو۔ اب بہت سارے لوگ ہیں آج کل، آپ کو پتہ ہے کہ بڑی نکتہ چینی ہوتی ہے فیس بک پہ، تو میں خدا کے ان سارے لوگوں سے جن میں خدا کے خادم بھی ہیں اور بڑے بڑے عہدوں پر ہیں، کوئی آرچ بشپ ہے، کوئی بشپ ہے، کوئی اپنا بشپوں میں سے کوئی ایک وکری ٹائپ کا بشپ ہے، تو وہ مقصد یہ ہے کہ اور اس کے علاوہ دوسرے خادم بھی ہیں، یہ دنیا نکتہ چینی کرتی ہے تو حقارت کس کی ہوتی ہے؟ میرے خداوند کی ہوتی ہے۔ تو ہمیں اس سے بچنے کی ضرورت ہے کہ ہم کسی کے لیے ٹھوکر کا باعث نہ بنیں۔ خداوند کے کلام میں یہ لکھا ہے کہ جو کسی کو ٹھوکر پہنچاتا ہے، بڑی چکی کا پہاٹ اس کے گلے میں باندھ کر اس کو گہرے سمندر میں پھینک دو۔ تو یہ ہم سب جو خدا کے خادم ہیں، خدمت کرنے والے ہیں اور سارے ایماندار، ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس مقام کو اس زندگی میں حاصل کریں کہ تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے، تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں کہ اب یہ بیٹا، اب یہ بیٹی خدا کا بیٹا، خدا کی بیٹی نظر آتی ہے۔ اس کے جو زندگی کے پھل ہیں وہ خداوند کے کلام کے مطابق ہیں، اور خداوند کے پاک کلام میں خدا کے روح کے پھلوں کا ذکر ہے۔ وہ صرف والا دینے کے لیے نہیں ہے، وہ اپنانے کے لیے ہے، غور کرنے کے لیے ہے کہ اگر میری زندگی میں کوئی پھل کم ہے تو میں کس طرح سے اس کمی کو پورا کر سکتا ہوں، دعا کے ذریعے۔ ہاں جی، پھر روحانی جنگ کا ذکر ہے، روح کے ہتھیار ہیں، تو وہ کیسے میں اپنی زندگی میں لاگو کر سکتا ہوں؟ کیا میں جانتا ہوں کہ میں شیطان کی تختگاہ میں رہتا ہوں اور مجھے مسیح کا ایلچی، اس کا نمائندہ، خدا کا بیٹا، خدا کی بیٹی ہوتے ہوئے اپنے آپ کو منوانا ہے کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، منوانا ہے کہ میں خداوند کی بادشاہت کا ایلچی ہوں، میں خداوند کا کام کر رہا ہوں، اس کے کھیت میں مزدور کی طرح کام کر رہا ہوں، اور میری زندگی خداوند کے لیے مخصوص ہے۔ ایک فرق ہے جو نظر آنا چاہیے کہ ہم خداوند کے لوگ ہیں، ہم عام لوگ نہیں ہیں، ہماری زندگیاں تبدیل ہو چکی ہیں، اب ہم
अपनी रूहानी तरक्की के लिए कोशा है, अब हम दुनिया की झूठी शान और शौकत के पीछे भागने वाले लोग नहीं। ये है तकदीस का अमल। बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ आप पिछले ही प्रोग्राम में जिक्र कर रहे थे, हवा से जब रिलेटेड आपने बात की थी तो आपने सामरी औरत का जिक्र किया था। अच्छा, हवा के बारे में या ख्वातीन के बारे में जो बात मैंने पिछली, मुझे याद आ रही है कि मैंने ये जिक्र किया था कि खुदा यीशु मसीह ने आदमियों को कहा कि अगर तूने बुरी नज़र से किसी और को देख लिया तो तूने अपने दिल में, अपने अंदर, अपनी रूहानी ज़िंदगी में तूने बदी कर ली। तो मैंने वहाँ से ये सवाल उठाया था कि अगर आदमियों के लिए खुदावंद ने यह मियार मुकर्रर किया है तो खुदावंद के नज़दीक तो कोई मर्द और औरत नहीं है, कोई ग़ुलाम और आज़ाद नहीं है, उसके नज़दीक तो सारी रूहें ही हैं। तो फिर ख़वातीन का किरदार इसलिए अहम है कि कलीसिया को खातून से तशबीह दी गई है कि कलीसिया खुदावंद यीशु मसीह की दुल्हन है। तो उसमें हवा से लेके आज के दिन तक जितने भी हमें नमूने देखने हैं उन पर गौर करने की ज़रूरत है कि कहीं मैं बासियत खुदावंद यीशु मसीह की दुल्हन के मैं किसी जगह पे कम तो नहीं हूँ। अगर मुझे आज तराजू में डाल के तोला जाए तो मैं किसी तौर पे कम तो नहीं हूँगा। इस वास्ते ये औरतों पर कोई अपना उनकी तरफ एम्फसिस शिफ्ट करने की या उनके ऊपर बोझ डालने की वाली बात नहीं है। मैं एक आदमी हूँ, मर्द हूँ, और बहुत साल मुझे इस बात को कबूल करने में लगे कि मैं किस तरह खुदा यीशु मसीह की दुल्हन हो सकता हूँ, ठीक है। लेकिन कलीसिया जो है वो जवान हो, बच्चे हो, बूढ़े हो, जैसे भी हो, वो सब मिलकर खुदा यीशु मसीह की दुल्हन बनते हैं। तो ये जो सामरी औरत है इसका किरदार इसलिए अहम है कि ये हमें बहुत कुछ सिखाता है। आज के ज़माने में सामरी औरत थी, खुदा यीशु मसीह इस कुएं पर बैठे, शागिर्द जो थे वो रोटी लेने चले गए। अब वो औरत आती है तो औरत आके खुदा यीशु मसीह से बातें करना शुरू कर देती है। लिखा है कि सामरिया की एक औरत पानी भरने आई। अब सामरिया यहूदियों के नज़दीक अछूत लोग थे, वो उनको नफरत की निगाह से देखते थे। और वो औरत खुदा यीशु मसीह से कहती है कि तू यहूदी हो अगर मुझ सामरी औरत से पानी मांग रहा है, ठीक है। तो खुदावंद के नज़दीक सामरी में और यहूदी में कोई फ़र्क नहीं है, ये समझने वाली बात। वो औरत गुनाहगार थी और उस खुदावंद यीशु मसीह ने उसको जताया कि 5 शौहर तू कर चुकी है, तेरी ज़िंदगी जो है इखलाकी तौर पर काबिले कबूल नहीं है, लेकिन मैं यसू हूँ, मैं तेरे गुनाहों को माफ़ करने की कुदरत रखता हूँ। जिस हालत में तू है उस हालत में मैं तुझे कबूल करने के लिए तैयार हूँ, और छठा जिसके पास तू अब है वो भी तेरा शौहर नहीं है। यानी उसका दर्जा सोसाइटी में काबले कबूल नहीं है, वो तेरा शौहर होने का हक नहीं रखता। यानी उस ज़माने में भी कोई ना कोई शादी का ऐसा तरीका होगा जिससे शौहर ठहराया जाता है, आदमी को शौहर बनता है। वो तरीक़ाकार तूने इख्तियार नहीं किया, उसके बावजूद मैं गुनाहगारों को ढूंढने और बचाने के लिए आया हूँ। भले तू लाख सामरी हो, कोई भी तुझसे हो, लोग नहीं यहाँ सामरी की बात, सामरी की है, लेकिन आज के गुनाहगार देखें कि हम जब देखते हैं तो हम आदमी को गुनाहों के हवाले से देखते हैं कि इसकी ज़िंदगी इस तरह की ज़िंदगी है, ये कैसे खुदा का खुदावंद पर ईमान ला सकता है, ये कैसे निजात हासिल कर सकता है। ये बात अहम है जी, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह के लिए रूहें वो गुनाहगारों को ढूंढने और बचाने के लिए आया था। वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देने के लिए आया था, जैसा कि फरिश्ता ने मुकद्दस यूसुफ को फरमाया। खुदावंद यीशु मसीह जैसा भी कोई शख्स होता है उसको वैसे का वैसा लेते हैं, और फिर उनकी ये उनके मिशन का हिस्सा है कि वो उसको नया मखलूक बनाए, वो उसको नई ज़िंदगी दें, वो उसको नई बादशाहत में शामिल और शरीक करें। अब सामरी औरत है, उसके खुदावंद के नज़दीक उसके गुनाह जो हैं वो हैं तो सही, वो काबिले मजम्मत है, और यहाँ खुदावंद ने उनकी मजम्मत की है। 5 तो शौहर कर चुकी है और छठा जो जिसके पास तू है वो तेरा शौहर नहीं है, तो भी चल तू मुझे पानी पिला, और अगर तू ये पहचान लेगी कि मैं कौन हूँ। अब यहाँ पे आ जाती है बात
कि अगर तू ये पहचान लेगी कि जो तेरे से तेरे साथ बातें कर रहा है, तुझसे पानी मांग रहा है, वो है कौन, तो तेरी ज़िंदगी बदल जाएगी। तेरी ज़िंदगी में ये वो पानी जो हमेशा की ज़िंदगी का पानी है, वो एक चश्मा बन जाएगा। तू उसमें से लगातार फिर पीती रहेगी, फिर तेरे पिछले गुनाह जो हैं वो याद नहीं किए जाएंगे, तेरे गुनाह मिटाए जाएंगे, मेरे लहू से मिटाए जाएंगे, उनका शुमार फिर नहीं होगा। तो वो औरत जो है वो खुदावंद यीशु मसीह की इन बातों को देखकर सुनकर वो जाती है, अपने अपने गांव में वापस जाती है, भाग के जाती है और कहती है मुझे एक शख्स मिल गया है, आओ देखो शायद यही ख्रिस्तस हो जिसका जिक्र सहीफों में किया गया है। तो मैं ये पढ़ के सोच रहा था कि उस औरत की बावजूद उसकी जो हमारे मेयार के मुताबिक या कलाम के मेयार के मुताबिक या फरीसियों के मुताबिक एक काबिल नफ़रत ज़िंदगी थी, उसकी साख अपने माशरे में इतनी थी कि उसके कहने पर लोग आते हैं यीशु को मिलने के लिए। जी ठीक है, ये भी बड़ी तो, हाँ ये बड़ी अहम बात है और अनयूजुअल भी है। अनयूजुअल भी है कि एक औरत जिसका जिसका किरदार नुमाया हो, सब जानते हो, उसकी बात पर मुझे एक शख्सियत मिल गई है, एक ऐसा शख्स मिल गया है, शायद यीशु यही हो, शायद ख्रिस्तस यही हो, आओ मेरे साथ चलो, उसने मेरे सारे गुनाह मुझे बता दिए हैं और मैंने उनका इकरार किया है, मैंने इनकार नहीं किया है, मैंने अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए झूठी दलीलें नहीं दी हैं। ये बहुत अहम बात है कि हम अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए अपनी जुबान का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, डिफेंडेड हो जाते हैं। तो आपको क्या पता है, तुझे क्या पता है, मैं तो बड़ी नेक हस्ती हूँ, मैं तो बड़ा ईमानदार हूँ, मैं तो बड़ा ये हूँ, मैं तो बड़ा वो हूँ, मैं तो बड़ा हीलर हूँ, मैं तो बड़ा दवा, मेरी दवा से बीमार। एक मिसाल है खुदाम के बाग कलाम में नए हरनामे में कि जादूगर थे, वो यीशु का नाम लेकर बदबूएं निकालते थे। ठीक है, अब यीशु के नाम में कुदरत पाई जाती है। जी यीशु के नाम में, मैं मेरा ईमान है, मेरा तजर्बा है, मेरी गवाही है कि यीशु का नाम लेंगे तो मेरे और आपके बेटे बेटियाँ छोटे हैं, मासूम हैं, छोटे हैं, उनको यीशु के बारे में ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन आपने बचपन से उनको सिखाया हुआ है कि यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, तो वो बच्चे दुआ करेंगे तो मरीज शफा पाएंगे, यीशु के नाम में कुदरत है, वो बदरूहें निकलेंगी, वो डांटेंगे निकलेंगी। और मैं आपको बताता हूँ कि 70 की दहाई में जब हमने रायवण में खुदावन ने हमें तब्दील किया, अपनी पहचान दी और हमने लोगों के लिए दुआ करनी शुरू की, तो कई दफ़ा हम जो सीनियर्स होते थे वहाँ नहीं होते थे, कामों के सिलसिले में आगे पीछे होते थे, तो हमारे जो छोटे बच्चे थे 5 साल 7 साल 8 साल 10 साल के, वो अगर कोई बाहर से आता था दुआ करवाने के लिए तो उसे ग्राउंड में बिठा के दरख्त की छाँव में कहते थे, आया तू, अब मैं हम तेरी ये बदरू निकाल के भेजेंगे। ये मैं बिल्कुल हाथ उठा के गवाही के तौर पर कहता हूँ और मैं दुआ करता हूँ खुदा उन बच्चों को बड़ी बरकत दे, उनको बढ़ाए। आज एक बच्चा कोई शायद 30 साल के बाद मेरे पास आया, उस वक्त वो जवान था, अब वो तकरीबन 55 साल का है, आज मेरे पास आया, उसको मैं घर में बैठा के आया हूँ, अभी जाके उससे गुफ्तगू करूँगा। और वो उस खिदमत को जो हमने उस वक्त में उनके साथ मिलकर की थी उसको याद कर रहा था, उसके मुताबिक वो अपनी कोशिश कर रहा है कि मैं भी दूसरों को सिखाने वाला वो, और वो सिखाने की कोशिश करता है, सिखाता है। तो हमारे बच्चे चाहे वो छोटे भी हों, अगर वो यीशु नाम की कुदरत को इस्तेमाल करते हैं तो वो इस्तेमाल होगी। तो मैंने ये इस खातून का हवाला इसलिए इनफरादी तौर पर भी और इज्तमाही तौर पर भी और एपिसोड के वाले से भी खसूसी तौर पर लिया कि ज़रा इसके पास मंजर पर गौर करें, ज़रा पहले देखें, इसके लिए निकाल के देखें सलातीन की किताब, पहली किताब उसके 18वें बाब की ये है 21वीं आयत। खुदावंद की, खुदावंद के नज़दीक ईमानदार की ज़िंदगी फैसले की ज़िंदगी है। जी यहाँ पे एलिया हैं, आप ज़रा ये आयत पढ़ दें, 21वीं आयत। और एलिया सब लोगों के नज़दीक आकर कहने लगा, तुम कब तक दो ख्यालों में डावाडोल रहोगे? अगर खुदावंद ही खुदा है तो उसके पैरों हो जाओ, और अगर बाल है तो उसकी पैरवी करो। हाँ जी, बहुत शुक्रिया। अब देखें, यहाँ मैंने आपको बताया कि मसीह ज़िंदगी मखसूसियत की ज़िंदगी है, चुनाव की ज़िंदगी है, फैसले की ज़िंदगी है, तौबा की ज़िंदगी है। और मैंने और आपने
फैसला करना है कि हमने किस खुदा की पैरवी करनी है। एक खुदा मेरा और आपका यीशु, जिसके वसीले से हम निजात पाते हैं, और आसमानी बाप जिसके पास खुदा यीशु मसीह वाहिद जरिया है पहुँचने का, जो हमारी जन्नत है, हमेशा की ज़िंदगी का की गारंटी है। और दूसरा खुदा ये दुनिया है, यह दुनिया में बहुत सारे बुत हैं। बुत आजकल सिर्फ लकड़ी के बुतों को नहीं कहा जा सकता। हमारे जहनों में ख्यालात, अगर पैसा है तो वो दूसरा खुदा बन गया है, अगर हमारी ज़िंदगी में कोई और किस्म का लालच है या दिलचस्पी है जिसको हम खुदावन से ज़्यादा फौकियत देते हैं, तो वो भी हमारी ज़िंदगी में एक ख्याली बुत बन जाते हैं। और वो ख्याली बुत जो हैं वो हमारे लिए ज़्यादा ख़तरनाक हैं, क्योंकि हमें अपने सामने को बुत अमली तौर पर नज़र नहीं आता, लेकिन हम ये देखने में अपना कमी हमें हो जाती है कि हमने उस ख्याली बुत को पहचाना ही नहीं, और चुपके से हम खामोशी से उसकी इबादत और प्रोसेस करते जा रहे हैं, फॉलोअप कर रहे हैं। हाँ जी, इसके साथ साथ देखें ज़रा पहले सलातीन के 16वें बाद की आप 23 और 24 आयत पढ़ दें। सामरिया जो था वो अपना बनी इसराइल की सल्तनत का हिस्सा नहीं था। अब इसके पास मंजर को देखें ज़रा, 16वें बाब की 23 और 24 आयत। 24वीं आयत, शाह यहूदा असा के 31वें साल से उमरी इसराइल पर सल्तनत करने लगा। उसने 12 बरस सल्तनत की। तिरसा में 6 बरस उसकी सल्तनत रही, और उसने सामरिया का पहाड़ समर से 2 कतनार चांदी में ख़रीदा, और उस पहाड़ पर एक शहर बनाया, और उस शहर का नाम जो उसने बनाया था पहाड़ के मालिक समर के नाम पर सामरिया रखा। अच्छा, ये इस तारीख का, सामरी औरत की तारीख का, उसके कबीले का, ये एक तारीखी पस मंज़र है जी। कि ये सामरिया का शहर 2 किंतार चांदी में ख़रीदा गया जी, और उस शहर का नाम सामरिया रखा गया। और अब इसके दूसरे हिस्से की तरफ आएँ कि अगर आप देखें दूसरा सलातीन उसका 17वां बाब जी, 17वें बाब की 24वीं आयत। हाँ जी, और शाह असूर ने बाबुल और कूता और अवा और हमात और सफ़रे वाइम के लोगों को लाकर बनी इसराइल की जगह सामरिया के शहरों में बसाया, सो वो सामरिया के मालिक हुए और उसके शहरों में बस गए। बहुत शुक्रिया जी। यहाँ पर ये तारीख है, अब मैं सामरिया की तारीख जो थोड़ी सी खुदा के कलाम में से इस मुनासिब वक्त में बताई जा सकती है, बता रहा हूँ जी, कि शाह असूर ने बनी इसराइल पर कब्ज़ा कर लिया, फतह कर लिया, वो हुकूमत कर रहे हैं। उसने सामरिया का जो इलाका है, मखसूस इलाका है, उसमें बाहर की कौमों के लोगों को ला कर बसाना शुरू कर दिया। शायद वो अपनी हुकूमत को मजबूत कर रहा है, शायद वो अपना बनी इसराइल के मुकाबले में बैलेंस बना रहा है। लेकिन याद रखें कि खुदा यीशु मसीह सामरी औरत को जैसी भी वो है कबूल करता है, कबूल करते और है। फिर नेक सामरी की मिसाल भी हमारे सामने है कि उसका किरदार भी हमें नज़र आता है कि अब उसके नाम से गुड समैरिटन ऑर्गेनाइजेशन सारी दुनिया में काम कर रही है कि नेक सामरी की मिसाल हमारे कहनों से और लावियों से बहुत बेहतर नज़र आती है। फिर खुदा यीशु मसीह ने आसमान पर जाने से पहले ये फरमाया था, यहूदिया यरूशलम, यहूदिया और सामरिया, बल्कि ज़मीन की इंतहा तक तो मेरे गवाह हो। खुदा यीशु मसीह सामरिया का बोझ रखते हैं, सामरिया गुनाहगारों का या एक किस्म के अछूत लोगों को जाहिर करता है। मेरा खुदावंद कैसा भी कोई शख्स हो, उसका माजी कैसा भी हो, उसकी सूरत हाल कैसी भी हो, उसको लेकर वो कबूल करता है और अपना बना लेता है। फिर इसके साथ ये एक और आयत है जो नेक्स्ट पेज पे है, 17वें बाब की 30वीं आयत जी। सो बाबलियों ने सकात बिन नात को, और कूतियों ने नीर गुल को, और हमातियों ने असीमा को, और अवाइयों ने निभाज और तरताक को बनाया। सफरियों ने अपने बेटों को और मलक और अंतमलक के लिए जो सिफ़रे वाइम के देवता थे आग में जलाया।
यूँ वो खुदावन से भी डरते थे और अपने लिए ऊंचे मकामों के काहिन भी अपने ही में से बना लिए, जो ऊंचे मकामों के मंदिरों में उनके लिए कुर्बानी गुजरानते थे। थैंक यू जी। जी अब ये जो है ये एक मिसाल है, तारीखी मिसाल है सामरी औरत के हवाले से, जिसके साथ खुदावन का वादा ये है कि अगर तू मुझे पहचान ले, अगर तू मुझे कबूल कर ले, अगर तू ईमान ले आए, अगर तू तौबा कर ले, तो तेरी हैसियत भी वही हैसियत है जो किसी भी ईमानदार की हो सकती है। और आज हमारे लिए इस खातून के किरदार से सीखने की ज़रूरत है कि कहीं हमने भी इसकी तरह खुदावंद यीशु मसीह को अपना दूल्हा मानने की बजाय हमने गुज़िश्ता ज़िंदगी में पांच, जिस तरह उन्होंने वो पांच देवता बनाए हुए हैं उनको भी मान रहे हैं, अपने खुदावंद को भी मान रहे हैं, कहीं हमने भी जाने अनजाने में लाइल्मी में कोई पांच देवता तो नहीं बना रखे थे, शायद हम पैसे को भी, अपना लापरवाही को भी और बुरी आदतों को भी, शहवत परस्ती को भी, इस तरह की मुख्तलिफ चीज़ों को हमने अपना खुदा बनाया हुआ था और उसके साथ साथ हमने खुदावंद से भी अपना रिश्ता जोड़ा हुआ है। तो ये सोचने की बात है ताकि हम सोच कर खुदावंद के कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लेकर हम अपनी ज़िंदगी की बेहतरी के लिए तकदीस के अमल को जारी रखते हुए, तकदीस के अमल में से गुज़रते हुए हम अपनी अपनी ज़िंदगियों को आरास्ता करते जाएँ, खुदावंद के लिए तैयार करते जाएँ, कहीं से शैतान को घुसने की जगह ना मिले, वो हमारे ऊपर हावी ना हो, वो हमें वरगला ना ले। खुदावंद के कलाम में ये लिखा है और मैं बार बार इसका बयान करता जा रहा हूँ, बोलता जा रहा हूँ कि खुदावंद ईमानदारियों की ज़िंदगियों में वो ये देखना चाहता है कि हम अबलीस के, शैतान के हीलों से वाकिफ हो जाएँ, हम उससे, उस पर फतेहमंद हो जाएँ, उस पर काबू पाने वाले हो जाएँ, ताकि हमारी ज़िंदगियाँ फतेहमंद ज़िंदगियाँ बन जाएँ। बहुत बहुत शुक्रिया बिशप साहब आपकी इन तमाम अच्छी बातों के लिए। नाज़रीन हम तकदीस के अमल के बारे में सीख रहे हैं और इसी तरह जो खुदावंद में हमारा सफ़र है, जो कि हमने निजात हासिल करने के बाद हम हर मसीही शुरू करता है, तो बेशक हमारी ज़िंदगी में भी बहुत सारे देवता होते हैं जिनका हम इकरार तो नहीं करते, हम सामरी औरत की तरह खुल के कभी नहीं कहते, कई दफ़ा हम जानते भी नहीं हैं। बिल्कुल बेशक, हम कई बार बिशप साहब कहते हैं कि हम उन्हें जानते भी नहीं हैं, जब हम जानते ही नहीं हैं तो हम उसका इकरार कैसे करेंगे। तो अजीज़ों मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि हम अपनी ज़िंदगी को देखें और अगर हमारी ज़िंदगी में हम एक नौमौलूद बच्चे की तरह खुदावन की बादशाहत के बारे में नहीं सीख रहे, तो आज ज़रूरत है कि हम उसको सीखें, हम उसको ज़रूर अपनी ज़िंदगी में जांचें, परखें और उस पर अमल करें। अपना ख्याल रखिएगा, प्रोग्राम देखते रहिए मसीही नुक्ता नज़र, और इस वक्त स्क्रीन पर मौजूद आपके सामने नंबर और वेबसाइट एड्रेस मौजूद है, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, अपना कोई सवाल है तो वो ज़रूर पूछ सकते हैं। अपना ख्याल रखिए, फिर मिलेंगे अगले हफ्ते इसी वक्त और इसी जगह। खुदा हाफिज़।